بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين. ثم اما بعد, اسلام میں عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا مقام و مرتبہ. فضیلۃ الشیخ ربیع بن ہادی المدخلی حفظہ اللہ کا یہ کتابچہ ہے, اس میں آپ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو بات تمام امتوں کے یہاں مقرر و مسلم ہے کہ اللہ تعالیٰ اکیلا ہے اس کائنات کا, اس کے آسمانوں اور زمین اور جو ان کے مابین ہیں اور ان میں موجود ہیں, فرشتے جن و انس سب کا خالق ہے اور وہی اس کائنات کا مدبر ہے اور اس کا انتظام کرتا ہے, اور اس کائنات کی ہر شے اس کے ارادے اور قہر و غلبے کے سامنے لاچار و جھکی ہوئی ہے, اس کے باوجود اسے اپنے لطف و کرم, رحمت و حکمت سے چلا رہا ہے, اور عقل والوں کو اپنی عبادت اور اپنے حکم کی اطاعت کا مکلف بنایا, بلکہ اسی لیے انہیں پیدا فرمایا جیسا کہ فرمان الہی ہے, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, اور میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا مگر صرف اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں, ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون, نہ میں ان سے کوئی رزق چاہتا ہوں اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں, ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين, بلکہ خود بے شک اللہ ہی خوب رزق دینے والا, بہت طاقت والا, نہایت مضبوط ہے. سورۃ الزاریات کی آیت 56. اور انہیں ہر وہ چیز عطا فرمائی جو اس تکلیف یعنی جو ذمہ داری ہے اس کو ادا کرنے کے سلسلے میں معاونت کرے, جیسے فطرت سلیمہ, سمجھنے اور ادراک رکھنے والی عقلیں, اور آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے ان کے لیے مسخر کر دیا, اور جب کبھی شیطان اور اس کے ساتھیوں نے انہیں اس غایت سے کہ جس کے لیے وہ پیدا کیے گئے ہیں منحرف کر کے شرک, اپنی عبادت اور اللہ تعالیٰ کی صراط مستقیم سے باہر نکالنے کی کوشش کی, تو اس نے ان کی طرف رسل و انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو مبعوث فرمایا, اور ان برگزیدہ رسولوں میں سر فہرست اولو العزم بلند حوصلہ پیغمبر محمد, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ اور نوح علیہ الصلاۃ والسلام ہیں. فرمان الہی ہے, شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ, اس نے تمہارے لیے دین کی وہی شریعت و طریقہ مقرر کیا جس کی وصیت یعنی تاکیدی حکم اس نے نوح کو فرمائی, اور جس کی وحی ہم نے تمہاری طرف کی, اور جس کی وصیت ہم نے ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کو فرمائی, یہ کہ اس دین کو قائم رکھو اور اس میں تفرقہ نہ کرو. کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ, مشرکوں پر وہ بات بہت بھاری ہے جس کی طرف تم انہیں بلاتے ہو. اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب, اللہ اپنی طرف چن لیتا ہے جسے چاہتا ہے اور اپنی طرف راستہ اسے دیتا ہے جو رجوع کرے. سورۃ الشورى کی آیت نمبر 13 ہے. بس یہ تمام رسول جن میں سے سر فہرست جن کا ذکر ہوا, سب کا ایک ہی دین اسلام تھا, اس کے سوا ان کا کوئی دین نہ تھا. فرمانے والی تعالیٰ ہے, ان الدین عند اللہ الاسلام, سورۃ آل عمران آیت 19, کہ بے شک دین تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک صرف اسلام ہی ہے. اور فرمایا, ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین, اور جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرے تو اسے ہرگز قبول نہ کیا جائے گا اور وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا. یہ بھی سورۃ آل عمران کی آیت 85 ہے. اور فرمایا, یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم, اے رسولوں پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ اور نیک عمل کرو, یقیناً میں اسے جو تم کرتے ہو خوب جاننے والا ہوں. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ,
और बेशक ये तुम्हारी उम्मत एक ही उम्मत है और मैं तुम्हारा रब हूं, सो मुझ ही से डरो। सूरतुल मुमिनून आयत 51 और 52। और अल्लाह ताला फरमाता है, इन्ना हादिही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, बेशक ये है तुम्हारी उम्मत एक ही उम्मत है। वा अना रब्बुकुम फअबुदून, और मैं ही तुम्हारा रब हूं सो मेरी ही इबादत करो। सूरतुल अंबिया आयत 92। यहां उम्मत से मुराद मिल्लत और दीन है। बस उनका दीन एक ही था और वो इस्लाम है, जो कि अल्लाह वाहिद और अहद, जो कि अकेला माबूद हकीकी है, के लिए दीन को खालिस करने पर मुश्तमिल है। और तमाम मखलूक इसके बंदे हैं, जिनमें से अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम भी हैं, और जिनमें से उलुल आजम रसूल मोहम्मद, इब्राहिम, मूसा, ईसा और नूह अलैहिस्सलाम भी हैं। ये भी अल्लाह ताला ही के बंदे हैं कि जिन्हें अल्लाह ताला ने अपनी इबादत और उसकी तरफ लोगों को दावत देने के लिए पैदा फरमाया। वो रब खालिक व माबूद है कि उसकी तमाम मखलूकात में से कोई भी इस कायनात की किसी शे में जर्रा बराबर भी शरीक नहीं, ना उसका ना उसके पैदा करने में, ना रिज़्क़ देने में, ना जिंदगी और मौत में, और ना ही किसी ऐसी चीज में जिनमें वो अल्लाह मुनफरिद है, और जो रुबूबियत, उलूहियत, सिफात कमाल और जलाल और अजमत पर मबनी तारीफात उसके लिए खास हैं। उनमें कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो वो अल्लाह एक है, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, और ना कभी कोई उसका हमसर है। सूरतुल इखलास है। तो इस मुकदमे के बाद जो बात मकसूद है वो अल्लाह ताला के रसूल करीम ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम का इस्लाम में मुकाम और मर्तबा बयान करना है। बेशक इस नबी करीम की इस्लाम में अजीम मंजिलत है, जिससे यहूद व नसारा अपने हालात, अकायद और किताबों में जाहिल हैं या तजाहुल बरतते हैं। इस्लाम ने उनके मर्तबे का बहुत सी वाज़ह आयात करीमा में अफजल तरीन, अकमल तरीन और मुनसिफ तरीन तरीके के साथ इकरार किया। और जिस बात को इस्लाम ने बयान किया, कोई भी अक्ल सलीम और सरीह इसके सिवा किसी बात को नहीं मान सकती, बल्कि इसके सिवा जो भी बात किसी ने बयान की उसका इनकार करती है। जैसे यहूद ने उन पर और उनकी वालिदा पर बुराई की तोहमत लगाई, और दूसरी तरफ नसारा ने उनके बारे में गुलू किया कि कभी उलूहियत के मर्तबे पर पहुंचा दिया, तो कभी उन्हें अल्लाह ताला का बेटा करार दिया, और कभी उन्हें ही अल्लाह कहा, और कभी तीन खुदाओं में का एक कहा, और कभी तो खुद उनकी शान में तहकीर और गुस्ताखी की, जो कि उनके दीन और अकल की गुमराही पर दलालत करती हैं। अल्लाह ताला ने हमारे लिए बहुत बेहतरीन और प्यारा किस्सा ईसा और उनके वालिदा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से बयान फरमाया कि जब उनके किस्से की इब्तदा होती है, फिर जो कुछ मराहिल हयात में इन दोनों के साथ पेश आता है, गायत दर्जे वजाहत और गायत दर्जे इकराम के साथ उसे बयान फरमाया। बस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने वाले मोमिनीन उस पर ईमान लाते हैं, और ईसा और उनकी वालिदा मोहतरमा अलैहिस्सलाम की कमा हक़्क़ुहु कदर करते हैं, और उनके आली मकाम का गायत दर्जे इज्जत और इकराम करते हैं, जैसा कि वो दीगर अंबिया रसूल अलैहिस्सलाम का इज्जत और इकराम करते हैं, उनकी इज्जत और इकराम करते हैं और उन पर ईमान लाते हैं। बल्कि इस्लाम ने तो ये मुकर्रर किया है कि उन पर ईमान लाना अरकान ईमान में से एक अजीम रुकन है, और जिस किसी ने उनमें से किसी की शान में अदना सी भी गुस्ताखी की तो वो मुसलमानों के यहाँ काफिर है और मिल्लत इस्लामिया से खारिज है। तो फिर उसका क्या कहना कि जो इन सब की या उनमें से किसी की भी तकजीब करें। अल्लाह ताला ने ईसा और उनकी वालिदा मरियम अलैहिस्सलाम, जो कि ताहिरा थी, की तारीफ कुरान करीम की बहुत सी सूरतों में जिक्र फरमाई। हम उनमें से बाज़ का जिक्र करते हैं। अल्लाह ताला सूरह आले इमरान में फरमाता है, إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين،
ذُرِّيَّةً بَعْضُهَا مِنْ بَعْضٍ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ। बेशक अल्लाह ने आदम और नूह को और इब्राहिम के घराने और इमरान के घराने को जहानों पर चुन लिया, ऐसी नस्ल जिनमें बाज बाज की औलाद हैं, और अल्लाह सब कुछ सुनने वाला सब कुछ जानने वाला है। إذ قالت امرأة عمران ربي إني نظرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم। जब इमरान की बीवी ने कहा, ए मेरे रब, बेशक मैंने तेरे लिए इसकी नजर मानी है जो मेरे पेट में है कि तेरी खातिर आजाद छोड़ा हुआ होगा, सो मुझसे कबूल फरमा, बेशक तू ही सब कुछ सुनने वाला सब कुछ जानने वाला है। فَلَمَّا وَضَعَتْهَا قَالَتْ رَبِّ إِنِّي وَضَعْتُهَا أُنْثَى وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا وَضَعَتْ وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنْثَى وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ। फिर जब उसने उसे जना तो कहा, ए मेरे रब, ये तो मैंने लड़की जनी है और अल्लाह ज्यादा जानने वाला है जो उसने जना, और लड़का इस लड़की जैसा नहीं, और बेशक मैंने इसका नाम मरियम रखा है, और बेशक मैं इसे और इसकी औलाद को शैतान मर्दूस से तेरी पनाह में देती हूं। फतकब्बलहा रब्बुहा बिकबूलिन हसनिन व अंबतहा नबातन हसनन व कफ्फलहा ज़करिया कुल्लमा दखल अलैहा ज़करिया अल-मिहराब वजद इंदहा रिज़्क़ा قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب। बस उनके रब ने उन्हें अच्छी कबूलियत के साथ कबूल किया और अच्छी नशोनुमा के साथ उनकी परवरिश की और उनका कफील ज़करिया को बनाया। जब कभी ज़करिया उनके पास इबादत खाने में दाखिल होते तो उनके पास कोई ना कोई खाने की चीज पाते। कहा, ए मरियम, ये तेरे लिए कहाँ से आया? उन्होंने कहा, ये अल्लाह के पास से है, बेशक अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रिज्क अता करता है। هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء। वहीं ज़करिया ने अपने रब से दुआ की, कहा, ए मेरे रब, मुझे अपने पास से एक पाकीज़ा औलाद अता फरमा, बेशक तू ही दुआ को बहुत सुनने वाला है। ये सूरत आल इमरान की आयात 33 से 38 तक है। बस अल्लाह ताला ने मरियम अलैहिस्सलाम के किस्से से पहले बतौर तमहीद उसकी तमहीद में इन अजीम हस्तियों का रब्त बयान फरमाया कि जिन्हें उसने तमाम जहानों से चुन लिया था, जिनमें से आले इमरान भी हैं कि जो कि मरियम अलैहिस्सलाम के आबा में से हैं, ताकि इस रब्त के जरिए यह वादे कर दिया जाए कि मरियम अलैहिस्सलाम एक इंतहाई मुअज्जज़ ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। और ये कि आप अलैहिस्सलाम चुनीदा अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की जुर्रियत में से हैं, और उनकी वालिदा एक नेक सालेहा खातून थी, जिनकी नेकी में से ये भी है कि उन्होंने अपने पेट में जो कुछ था उसे अल्लाह ताला के लिए वक्फ फरमा दिया। उन्हें उम्मीद थी कि बच्चा लड़का होगा, लेकिन उनके यहाँ लड़की हो गई, लिहाजा आपने इसके मामले को अल्लाह ताला की तरफ लौटा दिया। उसकी जनाब में माजरत करते हुए और साथ ही अपनी बेटी और उनकी औलाद को शैतान मर्दूद से अल्लाह ताला की पनाह में देते हुए, बस अल्लाह ताला ने उनकी दुआ सुन ली और उनके रब ने उन्हें अच्छे तौर पे कबूल फरमाया, और उनकी बेहतरीन परवरिश एक रहीम और करीम नबी ज़करिया अलैहिस्सलाम ने फरमाई। चुनाचे ये वाकई उम्मे ईसा अलैहिस्सलाम की एक अजीम निगहदाश्त थी और ज़िक्र करीम था। अल्लाह ताला ने आपकी फजीलत और इकराम में मजीद इजाफा फरमाया, जिसकी खबर हमें अपने इस फरमान में दी।
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. और जब फरिश्तों ने कहा ए मरियम बेशक अल्लाह ने तुम्हें चुन लिया और तुम्हें पाक कर दिया और सब जहानों की औरतों पर तुम्हें मुंतखब फरमा लिया. या मरियम कुनुती लिरब्बिकी वस्जुदी वरकई मा राकिईन. ए मरियम अपने रब की फरमाबरदार बन और सजदा कर और रुकू करने वालों के साथ रुकू कर. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. ये गैब की कुछ खबरें हैं, हम इन्हें तुम्हारी तरफ वही करते हैं और तुम उस वक्त उनके पास ना थे जब वो अपने कलम फेंक रहे थे कि उनमें से कौन मरियम की हालत करे, और ना तुम उस वक्त उनके पास थे जब वो झगड़ रहे थे. ये सूरह आले इमरान की आयत 42-44 है. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि नबी उम्मी यानी अनपढ़ थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ना ही आपकी कौम तमाम अम्बिया रसूल अलैहिस्सलाम की इन अजीम और सच्ची खबरों को पहले जानते थे, ना ही मरियम अलैहिस्सलाम उनकी वालिदा जकरिया और जिन्होंने मरियम अलैहिस्सलाम और रज़ी अल्लाह अन्हा की किफालत के बारे में उनसे झगड़ा किया, ना ही ये कि फिर जकरिया अलैहिस्सलाम कलमों के जरिए कुरानदाजी में जीत गए कि वो उनकी किफालत करेंगे, ना जकरिया अलैहिस्सलाम ने जो उनकी देखभाल की उसका, ना उसकी खबर कि उनकी तकरीम के लिए उनके पास अल्लाह ताला की तरफ से रिस्क आता है, कि जिसने जकरिया अलैहिस्सलाम को इस बात पर उभारा कि आप अलैहिस्सलाम ने अपनी किबर सीनी यानी बड़ी उम्र में और बीवी के बांझपन के बावजूद अल्लाह ताला से अच्छी औलाद तरफ फरमाई, ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ना ही आपकी कौम ये सब जानती थी, ना ही ये मुमकिन था कि अपनी जलालत बलागत हुस्न तरकीब और बेहतरीन अदायगी के साथ इस किस्म का आलीशान कलाम अनाजील में या उनके अलावा किसी में पाते हैं, जो कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई पर दलालत करा है, और ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल बरहक हैं, और ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ख्वाहिश नफ्स से कुछ नहीं बोलते बल्कि ये तो वही है जो रब्बुल आलमीन की तरफ से आप पर की जाती है. फिर अल्लाह ताला ने मरियम ताहिरा और उनके बेटे ईसा अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, उन पर और हमारे नबी पर और तमाम अम्बिया किराम पर बेशुमार दुरूद व सलाम हो, फरमाया अल्लाह सुभान ताला ने कि इज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम इन्नल्लाह युबश्शिरुकि बिकलिमतिन मिन. जब फरिश्तों ने कहा ए मरियम बेशक अल्लाह तुम्हें अपनी तरफ से एक कलमे की बशारत देता है, इस्मुहुल मसीह ईसा बिन मरियम वजीहन फिद दुनिया वल आखिरति व मिनल मुकर्रबीन, जिसका नाम मसीह ईसा बिन मरियम है, दुनिया और आखिरत में बहुत मर्तबे वाला और मुकर्रब लोगों में से होगा. وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ, اور لوگوں سے گہوارے میں بات کرے گا اور ادھیڑ عمر میں بھی اور نیک لوگوں میں سے ہوگا. قَالَتْ رَبِّ أَنَّا يَكُونُ لِي وَلَدٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ قَالَ كَذَلِكِ اللَّهُ قَالَ كَذَلِكِ اللَّهُ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ إِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ. उन्होंने कहा ए मेरे रब मेरे यहां लड़का कैसे होगा, हालांकि किसी बशर ने मुझे हाथ नहीं लगाया छुआ नहीं फरमाया. इसी तरह अल्लाह पैदा करता है जो चाहता है
जब वो किसी काम का फैसला कर लेता है तो उससे यही कहता है हो जा, तो वो हो जाता है। ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله और वो इसे किताब और हिकमत और तौरात और इंजील सिखाएगा और बनी इसराइल की तरफ रसूल होगा कि वो उनसे कहेगा बेशक मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक निशानी लेकर आया हूँ कि बेशक मैं तुम्हारे लिए मिट्टी से परिंदे की शक्ल की मानिंद बनाता हूँ फिर उसमें फूंक मारता हूँ तो वो अल्लाह के हुक्म से परिंदा बन जाती है। وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين और मैं अल्लाह के हुक्म से पैदाइशी अंधे और बरस वाले को तंदुरुस्त करता हूँ और मुर्दों को जिंदा करता हूँ और तुम्हें बता देता हूँ जो कुछ तुम अपने घरों में खाते हो और जो जखीरा करते हो बेशक इसमें तुम्हारे लिए एक निशानी है अगर तुम मोमिन हो। فمصدقا لما بين يدي من التوراة وليحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله واطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم और उसकी तस्दीक करने वाला हूँ जो मुझसे पहले तौरात से है और ताकि मैं तुम्हारे लिए बाज वो चीजें हलाल कर दूं जो तुम पर हराम की गई थी और मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक निशानी लेकर आया हूँ सो अल्लाह से डरो और मेरी फरमादारी करो बेशक अल्लाह ही मेरा रब और तुम्हारा रब है बस उसकी इबादत करो ये सिरात मुस्तकीम सीधा रास्ता है। ये सूरह आल इमरान की आयत 45 से 51 थी। यहां पर ईसा अलैहिस्सलाम की शुरुआत के मुतालिक बात बताई जा रही है और जिस तरीके से अल्लाह ताला ने उन्हें पैदा फरमाया और आप अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजा और अल्लाह ताला ने अपने करम से उन्हें जिन अजीम आदाब से नवाजा जो कि उनकी रिसालत की सदाकत पर दलालत करते हैं और इनकी वालिदा की उस तोहमत से बराअत जो यहूद ने लगाई। हालांकि अल्लाह ताला की अपनी मखलूक में ये सुन्नत जारिया है ख्वाह बशर हो या हैवान कि उनका हमल पूरा होता है फिर वलादत होती है माँ बाप यानी मर्द औरत के तरीके से लेकिन अल्लाह ताला ने इससे पहले भी अबुल बशर आदम अलैहिस्सलाम को बिना माँ बाप के मिट्टी से पैदा फरमाया और उम्मुल बशर हव्वा अलैहिस्सलाम को बिना औरत के आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा फरमाया और ये सब अल्लाह ताला की अजीम निशानियों में से हैं कि जिसे जमीन और आसमान में कोई भी चीज आजिज नहीं कर सकती। इसी तरह से अल्लाह ताला ने इंसानी तारीख के इस जमाने में इस दफा ये चाहा कि लोगों को अपनी निशानियों में से एक नई निशानी दिखाए कि जो उसकी अजीम कुदरत पर दलालत करती है और वो ये कि ईसा अलैहिस्सलाम को सिर्फ औरत में से पैदा किया बगैर मर्द के। खुद मरियम अलैहिस्सलाम को ताज्जुब हुआ इस अजीब बात और अनोखी खबर पर कि जब उनसे फरिश्ते जो कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे ने फरमाया كذلك الله يخلق ما يشاء اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون इसी तरह से अल्लाह ताला जो चाहता है पैदा करता है जब वो किसी काम का फैसला कर लेता है तो बस उसे कहता है हो जा तो वो हो जाता है। बस तमाम मखलूकात ख्वाह बड़ी हो या छोटी अर्श से लेकर कुर्सी तक और आसमानों और जमीन पहाड़ समंदर और जो कुछ उनमें है और अफलाक और जो कुछ इसमें है शम्स और कमर और सितारे सब अल्लाह ताला के इरादे उसकी मशीयत और उसके कौल
कुन के जरिए और उसके कौल कुन के जरिए वजूद में आए हैं। वो रब अजीम पाक है जो कादिर और काहिर है कि जिसे कोई चीज आजिज नहीं कर सकती और उसे कोई आजिज नहीं कर सकता, ना कोई शय उसकी कुदरत से बाहर निकल सकती है। उसके इरादे को फेरने वाला कोई बराबरी करने वाला नहीं, जो वो चाहता है होता है, जो वो नहीं चाहता वो नहीं हो सकता। अल्लाह ताला का ईसा अलैहिस्सलाम का इल्म, हिकमत, रिसालत और अजीम आयात के साथ इकराम फरमाना तमाम अंबिया रसूल अलैहिस्सलाम के इकराम किए जाने के बाब में से हैं। मगर आप अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला के कलमे कुन से सिर्फ औरत से पैदा होना अल्लाह ताला की उन निशानियों के बाब में से हैं जो उसकी कुदरत पर दलालत करती हैं। इससे पहले भी इससे बढ़कर अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत की अजीम निशानी दिखाई कि बगैर मर्द औरत से आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और हव्वा अलैहिस्सलाम को आदम अलैहिस्सलाम की पसली से बिना औरत के पैदा फरमाया। ये सब बातें अकल रखने वाले मोमिनों के यहाँ अल्लाह ताला की अजमत और उसकी अजीम कुदरत पर दलालत करती हैं, जो उन्हें उसका शुक्र बजा लाने, उससे मोहब्बत करने और उसकी ताजीम तकदीस और इजलाल करने और दीन और इबादत को उस वहदहू ला शरीक के लिए खालिस कर देने पर उभारती हैं। लोगों में से सबसे ज्यादा इस बात का इदराक रखने वाले, उस पर अमल करने वाले और उसकी तरफ दावत देने वाले अंबिया किराम अलैहिस्सलाम थे, जिनमें सर फहरिस्त उलुल आजम पैगंबर थे, जिनमें से ईसा अलैहिस्सलाम भी हैं। उन सब पर अल्लाह ताला के अफजल दुरूद व सलाम हो, जिसकी सराहत कुरान मजीद ने की और इससे पहले इंजील की तब्दीली से कबल की महफूज वही व नसूस ने की। ईसा अलैहिस्सलाम ने वाज़ह और सराहतन फरमा दिया कि वो मखलूक व मरबूब हैं और अल्लाह ताला उनका रब, सैयद, मालिक व आका व खालिक है, बल्कि वही तमाम मखलूकात का रब, सैयद व मालिक है। बस सबसे पहले तो इसे साबित किया, फिर इस अजीम रब की इबादत की तरफ दावत दी कि जो सैयद है, हर चीज का खालिक है, हर चीज का मालिक है। आप अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअबुदूह हाज़ा सिरातुन मुस्तकीम, बेशक मेरा रब और तुम्हारा रब तो सिर्फ अल्लाह ताला ही है, बस उसी की इबादत करो, यही सीधी राह है। और इससे पहले फरमाया फत्तकुल्लाह व अतीउन, अल्लाह ताला से डरो और मेरी इताअत करो। अल्लाह ताला अकेला है जिससे डरा जाए, उसकी खशियत रखी जाए और उसका तकवा अख्तियार किया जाए। तमाम अंबिया किराम ने, जिनमें से ईसा अलैहिस्सलाम भी हैं, इसी तरह दावत दी और अल्लाह ताला ने अपने जाहिर और बाहिर मुअज्जात, निशानियों और बराहीन से उनकी मदद फरमाई और उनकी सच्चाई साबित फरमाई। इन सब के बाद लोगों से बस यही मतलूब है कि वो दावत रसूल को मान लें और जो वही वो अल्लाह ताला की तरफ से उन तक पहुंचाते हैं उसकी पैरवी करें कि जिस वही में अल्लाह ताला की तौहीद और उसी वहदहू ला शरीक के लिए इबादत को खालिस कर देने का हुक्म भी मुतज़म्मिन है, शामिल है। ये नुसूस इस बात पर शाहिद हैं कि बिलाशुबा ईसा अलैहिस्सलाम और उनके अलावा तमाम अंबिया किराम की इस्लाम में अजीम कदर व मंजिलत है। आपकी और आपके वालिदा अलैहिस्सलाम की पैदाइश गायत दर्जे पाकीज़गी और तहारत पर मबनी है और इस्लाम में आपका खानदान पाकी के एतबार से मजबूत तरीन खानदानों में से हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत, आयात, निशानियां, मौजज़ात और अल्लाह ताला की रुबूबियत, इबादत, खशियत और तकवा की तरह दावत देना, जैसा कि आदम अलैहिस्सलाम के बारे में बताया और उनके अलावा तमाम अंबिया रसूल अलैहिस्सलाम की खबरें, उनकी सीरत, अखलाक और दावत की तमाम सच्ची खबरें हैं, जिनमें किसी किस्म के गुलू और खुराफात की आमेजिश नहीं। और इस पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके मुतबईन ईमान लाए और अपने दिल की गहराइयों से इन अंबिया किराम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते हैं, उनकी तकरीम और तआज़ीम करते हैं, जिनमें से ईसा अलैहिस्सलाम भी हैं और इसे वो अपने उसूल दीन में शुमार करते हैं। फरमाने बारी ताला है, आमना रसूल बिमा उन्ज़िला इलैही मिन रब्बिही वल मुमिनून, रसूल उस पर ईमान लाया जो उसके रब की जानिब से उसकी तरफ नाजिल किया गया।
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. ये सब अल्लाह और उसके फरिश्तों और उसकी किताबों और उसके रसूलों पर ईमान लाए, हम उसके रसूलों में से किसी एक के दरमियान फर्क नहीं करते. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. और उन्होंने कहा कि हमने सुना और हमने इताअत की, तेरी बख्शिश मांगते हैं ए हमारे रब, और तेरी ही तरफ लौट कर जाना है. सूरतुल बकरा आयत 285. और फरमाने इलाही है वज़कुर फिल किताबी मरियम इदिन्तबदत मिन अहलिहा मकानन शरकिया. और किताब में मरियम का जिक्र करो जब वो अपने घर वालों से एक जगह में अलग हुई जो मशरिक की जानिब थी. فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. फिर उसने उनकी तरफ से एक पर्दा बना लिया तो हमने उसकी तरफ अपना खास फरिश्ता भेजा तो उसने उसके लिए पूरे इंसान की शक्ल इख्तियार की. قالت اني اعوذ بالرحمن منك ان كنت تقيا. उसने कहा बेशक मैं तुझसे रहमान की पनाह चाहती हूं अगर तू कोई डर रखने वाला है. قال انما انا رسول ربك لاهب لك غلاما زكيا. उसने कहा मैं तो तेरे रब का भेजा हुआ हूं ताकि तुझे एक पाकीज़ा लड़का अता करूं. قالت أن يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أكن بغيا. उसने कहा मेरे लिए लड़का कैसे होगा जबकि मुझे ना किसी बशर ने छुआ है और ना मैं कभी बदकार थी. قال كذلك قال ربك هو علي حين ولنا ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. उसने कहा ऐसे ही है, तेरे रब ने कहा है ये मेरे लिए आसान है और ताकि हम उसे लोगों के लिए एक निशानी और अपनी तरफ से एक रहमत बनाए, और ये अम्र तो पहले से तय शुदा है. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. पस उस लड़के के साथ हमला हो गई तो उसे लेकर अलग एक दूर जगह चली गई. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. बस वो इस लड़के के साथ हमला हो गई तो उसे लेकर अलग एक दूर जगह चली गई. फिर दर्द जह उसे खजूर के तने की तरफ ले आया, कहने लगी एकाश में इससे पहले मर जाती और भूली बसरी हो जाती. فَنَادَاهَا مِنْ تَحْتِهَا أَلَّا تَحْزَنِي قَدْ جَعَلَ رَبُّكِ تَحْتَكِ حَرِيًّا. तो उसने उसे उसके नीचे से आवाज दी कि गम ना कर, बेशक तेरे रब ने तेरे नीचे एक नदी जारी कर दी है. وَحُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا. और खजूर के तने को अपनी तरफ हिलाओ, वो तुझ पर ताजा पकी हुई खजूरें गिराएगा. وَكُولِي وَشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنًا. बस खाओ और पियो और आंखें ठंडी करो. فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَظَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا. बस खाओ पियो और आंखें ठंडी करो, फिर अगर तुम
आदमियों में से किसी को देखो तो कह दो मैंने रहमान के लिए रोजे की नजर मानी है, सो आज मैं हरगिज किसी इंसान से बात ना करूंगी। فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا। फिर वो उसे उठाए हुए अपनी कौम के पास ले आई, उन्होंने कहा ए मरियम यकीनन तू तो बहुत बहुतान वाली चीज लाई है, ए हारून की बहन ना तेरा बाप कोई बुरा आदमी था और ना तेरी माँ कोई बदकार थी। तो उसने उसकी तरफ इशारा कर दिया, उन्होंने कहा हम इससे कैसे बात करें जो अभी तक गहवारे में बच्चा है। قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا। उसने कहा बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब दी और मुझे नबी बनाया है और मुझे बाबरकत बनाया जहां कहीं भी मैं हूँ और मुझे नमाज और जकात की वसीयत की जब तक मैं जिंदा हूँ। وَبَرًّا بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا। और अपनी वालिदा के साथ अच्छा सलूक करने वाला बनाया और मुझे सरकश बदबख्त नहीं बनाया। وَالسَّلَامُ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدْتُ وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا। और खास सलामती है मुझ पर जिस दिन मैं पैदा हुआ और जिस दिन फौत होगा और जिस दिन जिंदा होकर उठाया जाऊंगा। ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم। ये हैं ईसा बिन मरियम, उनके बारे में यही हक की बात है जिसमें ये शक करते हैं, कभी अल्लाह के लायक ना था कि वो कोई भी औलाद मनाए, वो पाक है, जब किसी काम का फैसला करता है तो उससे सिर्फ ये कहता है कि हो जा और वो हो जाता है, और बेशक अल्लाह ही मेरा रब और तुम्हारा रब है तो उसी की इबादत करो, यही सीधा रास्ता है। فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين। फिर उन गुरोहों ने अपने दरमियान इख्तलाफ किया तो उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफर किया एक बड़े दिन की हाजिरी की वजह से बड़ी हलाकत है, किस कदर सुनने वाले होंगे और किस कदर देखने वाले जिस दिन वो हमारे पास आएंगे, लेकिन जालिम लोग आज खुली गुमराही में हैं। ये सूरह मरियम की आयत 16 से लेकर 38 तक थी। तो फरमाते हैं शेख रबी अल मस्करी हफीज़ुल्लाह कि इन बरमबनी हक किस्सों में मरियम अलैहिस्सलाम का हाल बयान हुआ है कि जब अल्लाह ताला ने इस नबी करीम यानी ज़करिया अलैहिस्सलाम की किफालत में उनकी बेहतरीन परवरिश करवाई और आप अपनी इबादत पारसाई और शर्फ के बतौर मशहूर हो गई, अब वो वक्त करीब आन पहुंचा जो अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के इरादे की तनफीज का मुकर्रर कर रखा था। इसी तरीके से जो हमने अभी बताया कि फ़अरसलना इलैहा रूहना फतमस्सल लहा बशरन सवीया, और हमने उसकी तरफ अपना खास फरिश्ता भेजा तो उसने उसके लिए एक पूरे इंसान की शक्ल इख्तियार की और वो थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम। ये ताहिरा पाकीज़ा खातून अल्लाह ताला की इबादत के लिए दुनिया से कट गई थी और उसे अपने हिजाब और शर्फ इफ़त की हिफाजत का जरिया बनाया और ताकि अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहें। इसी हाल में अचानक अपने कमाल और जमाल में कामिल इंसान उनके सामने आ गया। यहाँ आप अलैहिस्सलाम ने अपनी इफ़्फ़त और आबरू की हिफाजत को साबित किया
अपने इस कौल के साथ कि इन्नी अऊदु बिर्रहमानि मिनका इन कुंत तक़िया, बेशक मैं तुझसे रहमान की पना चाहती हूँ अगर तू कोई डर रखने वाला है। ऐसी बात नहीं सादिर होती मगर सिर्फ एक मोमिन के दिल से कि वो हालत कर्ब व शिद्दत में अल्लाह ताला की पना तलब करता है और उससे लौ लगाता है और तक्वा इलाही की याद दिलाता और डराता है हर उस बात से जो इस खतरनाक मौके पर जाहिर हो सकती है। तो इस पैगंबर करीम फरिश्ते ने वो खबर दी कि जिससे आपका खौफ जाहिल हो और दिल मुतमईन हो। इन्नमा अना रसूलु रब्बिकि लिअहब लकि गुलामन ज़किया, मैं तो तेरे रब का भेजा हुआ हूँ ताकि तुझे एक पाकीज़ा लड़का अता करूँ। उनकी हैरानी बरकरार रही और फरमाया, قالت أن يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أكو بغيا, उसने कहा मेरे लिए लड़का कैसे होगा जबकि मुझे ना किसी बशर ने छुआ है और ना मैं कभी बदकार थी, क्योंकि बच्चे की विलादत का आम मारूफ तरीका तो यही है। इस पर इस रसूल पैगंबर ने खबर दी कि कदा लिखी قال ربك هو علي حين ولنجعله آية للناس, तेरे रब ने कहा है ये मेरे लिए आसान है और ताकि हम उसे लोगों के लिए एक निशानी बना दें। और आखिर तक जो आयात हैं, बस अल्लाह ताला ने पूरी कायनात बनाई और जो कुछ उसमें है सब उस पर निहायत आसान था। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, मा खल्कुकुम वला बअसुकुम इल्ला कनफ्सिन वाहिदा, नहीं है तुम सबका पैदा करना और ना तुम सबका मरने के बाद उठाना मगर ऐसा ही जैसे सिर्फ एक जान का पैदा करना और उठाना। पस इस रूह को जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उनमें फूका जिन्हें अल्लाह ताला ने इस अजीम काम और हुक्म इलाही के निफाज के लिए भेजा था, फिर वो इस हमल को उठाए दूर की जगह चले गई। फिर उसे जना और इस मुश्किल का सामना करने का उन्हें एहसास हुआ जो कि उन जैसी शरीफ व इफ़त में आपको होता है, तो मौत की तमन्ना करने लगी। इस पर वो बात हुई कि जिसने उनके खौफ व कल्ब को जाहिल कर दिया, फनादाहा मिन तहतिहा अल्ला तहज़नी क़द जअला रब्बुकि तहतकि सरिया, तो उसने उसे उसके नीचे से आवाज़ दी कि गम ना कर, बेशक तेरे रब ने तेरे नीचे एक नदी जारी कर दी है। इन पे दर पे आयात व मौजज़ात ने उनके एतमाद इत्मीनान और ईमान में इजाफा फरमा दिया कि यकीनन उनका दिफा इधार बरात और इधार शर्फ व करामत अल्लाह ताला के ज़िम्मे हैं। उनके ज़िम्मे कुछ भी नहीं सिवाय ये कि इस नौमौलूद की तरफ इशारा करें कि जिसके बारे में गलत बातें करने वाले बातें कर रहे थे। क़ालू कैफ़ा नुकल्लिमु मन काना फ़िल महदी सबिया, उन्होंने कहा हम इससे कैसे बात करें जो अभी तक गहवारे में बच्चा है। बस उनके सामने इस गहवारे के बच्चे ने कलाम किया जिसका कलाम करना उनके नज़दीक महाल था। चुनाचा इस ज़ाहिर व बाहिर मौजज़े का यूं जिक्र फरमाया, قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا। उसने कहा बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब दी और मुझे नबी बनाया है और मुझे बाबरकत बनाया जहाँ भी मैं हूँ और मुझे नमाज और ज़कात की वसीयत की जब तक मैं जिंदा रहूँ और अपनी वालिदा के साथ अच्छा सलूक करने वाला बनाया और मुझे सरकश बदबख्त नहीं बनाया और ख़ास सलामती है मुझ पर जिस दिन मैं पैदा हुआ और जिस दिन फौत होगा और जिस दिन जिंदा होकर उठाया जाऊँगा। बिलाशुबा ये सब अल्लाह ताला की निशानियों में से अजीम निशानियां हैं। उनका हमल विलादत और उनकी वालिदा बतूल की पाक दामिनी साबित करना, फिर आपकी मुहिम और रिसालत का बयान होता है कि जिसके लिए सब अजीम निशानियां वकूअ पज़ीर हुई थी और इसी अजीम रिसालत में से ये बयान भी है कि वह अब्दुल्लाह अल्लाह के बंदे हैं। अजीब बात है, यानी जो पहली बात उनकी ज़बान मुबारक से निकली वो यही थी। दूसरी बात, आप अलैहिस्सलाम की रिसालत की तारीफ फरमाई, आतानी यल किताब व जअलनी नबिया, उसने मुझे किताब दी और मुझे नबी बनाया है। फिर तीसरी बात,
आप अलैहिस्सलाम की दावत के आसार का जिक्र, वजअलनी मुबारकन अयनमा कुंत, और मुझे बाबरकत बनाया जहाँ कहीं भी मैं हूँ। चौथी बात, आप अलैहिस्सलाम की शरीयत और आपसे पहले रसूलों अलैहिस्सलाम की शरीयत का बयान, वो औसानी विस्सलाति वज़्ज़कति मा दुमतु हय्या, और मुझे नमाज और ज़कात की वसीयत की जब तक मैं जिंदा रहूँ। फिर उनकी सिफात जमीला में से वालिदा के साथ हुस्न सलूक का जिक्र फरमाया, और अल्लाह ताला ने उन्हें जब्बारीन और बदबख्तों की सिफात से पाक करार दिया। वबर्रम बिवालिदती वलम यजअलनी जब्बारन शकिया, और अपनी वालिदा के साथ अच्छा सलूक करने वाला बनाया और मुझे सरकश बदबख्त नहीं बनाया। फिर अल्लाह ताला ने ईसा और उनकी वालिदा अलैहिस्सलाम के मुतालिक जो बयान गुजरा वो सब जिक्र करने के बाद फरमाया, ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون, ये है ईसा बिन मरियम, उनके बारे में यही हक की बात है जिसमें ये शक करते हैं। बेशक यही फैसला कुन कौल है जो कि रब ताला ने, जो कि ईसा अलैहिस्सलाम वगैरह का भी खालिक है, ने फरमाया है, जो कि ईसा अलैहिस्सलाम समेत तमाम इंसानों के हर अहवाल की बारीक से बारीक और जाहिर और जली बातों के बारे में अलीम व खबीर है। अल्लाह ताला ने वो हक बात फरमा दी कि जिसमें जर्रा बराबर भी उन बड़ी बड़ी बातिल बातों का शायबा तक नहीं कि जिसमें शक और इख्तलाफ करने वाले मुब्तला हैं। वो हक बात फरमाई कि जिसे अकल सदीद और रशीद और फितरत सलीमा कबूल करती हैं और शरीयतें यही बताती हैं और मोमिनीन इसे समझते हैं। बस ये तमाम अहवाल जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम की उम्मे ईसा अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम के पहलू में भूख मारने से लेकर फिर हमल फिर विलादत और जो उनकी वालिदा को मुश्किलात और परेशानियों का सामना हुआ, फिर अल्लाह ताला ने उन मुश्किलात से आपको इस तरह से निजात बख्शी कि उनके बेटे को जो कि अभी कहवारे ही में था कलाम करवाया, जो कि एक तरफ तो उनकी बारात और पाकदामिनी पर दलालत करता है तो दूसरी तरफ इस बात पर दलालत करता है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के उन बंदों में से एक बंदे हैं जिन्हें उसने नबूवत रिसालत और किताब के लिए चुन लिया है और उन्हें उसी अजीम शरीयत का मुकल्लफ बनाया कि जिसका मुकल्लफ उनसे पहले के अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला बनाता रहा, जैसे नमाज जक़ात और वालिदा से नेक सुलूकी, ये सब साबित शुदा हक है। और जो कुछ भी इसके खिलाफ कहा जाता है बातिल दावे तान और तोहमतें जो कि यहूद ने इफ्तरा परदाजियां की ईसा और उनकी वालिदा अलैहिस्सलाम पर, सब बातें हैं। इसी तरह से उनके मुखालिफ नसारा के दावे भी ईसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से कि वो अल्लाह हैं या अल्लाह के बेटे या तीन खुदाओं में से एक हैं, ये सब भी बातिल और बड़ी गुमराहियां हैं जिसका इनकार अकल शरीयत और फितरत सब करती हैं। चुनाचा कौल हक वही है जो अल्लाह ताला ने फरमा दिया, जिसने ना सिर्फ इन्हें पैदा किया बल्कि उनसे पहले भी सब अव्वलीन और आखरीन जिन और इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया, और उसी ने ईसा अलैहिस्सलाम को भी अपनी खास बंदगी और रिसालत के लिए चुन लिया, जैसा कि उनके अलावा दीगर रसूलों को अपनी रिसालत और उसकी बशरियत तक तबलीग के लिए चुन लिया था, ताकि वो इस गायत को पा सकें कि जिसके लिए उन्हें पैदा किया गया है, और वो है उस अकेले की इबादत और दीन को उसके लिए खालिस करना।